चिड़िया। दीदी दीदी चिड़िया की कहानी सुनाओ ना। एक चिड़िया अनेक चिड़िया, चू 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 करती उड़ती चिड़िया। अनेक चिड़िया, चू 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 करती उड़ती चिड़िया। दीदी चिड़िया की कहानी हमें भी सुनाओ ना। हाँ क्यों नहीं। एक चिड़िया अनेक चिड़िया, बादलों को छूती सयानी चिड़िया। दाना चुगने बैठी चिड़िया। फिर एक दिन जंगल में शिकारी घुस आया था। चिड़ियों को पता न था, शिकारी ने जाल बिछाया था। दीदी फिर क्या हुआ, ये चिड़िया पकड़ी गई। हिम्मत से अगर जुट जाए तो, मिलजुल के अगर काम करे तो, कोई काम भी मुश्किल ना हो, कोई काम भी मुश्किल ना हो। एक दो तीन, चतुर चिड़िया सयानी चिड़िया, साथ मिलकर जाल उठाकर उड़ गई चिड़िया। दीदी फिर क्या हुआ। दूर कहीं जंगल में चिड़ियों के दोस्त चूहे रहती थी, और उन्होंने चिड़ियों का जाल बिगाड़ डाला। तो देखा तुमने, जब सब एक हो जाए तो कितना मजा आता है। एक चिड़िया अनेक चिड़िया, फुर फुर करके उड़ गई चिड़िया। फुर फुर करके उड़ गई चिड़िया।